हेलो फ्रेंड्स, मैं सत्यन ठाकुर। टुडे वी लर्न स्टैंडर्ड 9th इंग्लिश मीडियम सब्जेक्ट मैथ्स। लास्ट टाइम डिस्कस क्वेश्चन नंबर 8, सो स्टार्ट विथ क्वेश्चन नंबर 9। इन क्वेश्चन नंबर 9 लास्ट क्वेश्चन ऑफ एक्सरसाइज दिस, अ फील्ड शेप ऑफ ट्रेपेजियम व्हिच पैरेलल साइड्स आर 25, 10 मीटर्स एंड नॉन पैरेलल साइड। सो शेप इज ट्रेपेजियम। ट्रेपेजियम यानी कि टू लाइन्स आर पैरेलल, वन लाइन्स आर नॉट पैरेलल टू ईच अदर। सो दिस इज अ नॉन पैरेलल लाइन एंड दिस इज अ पैरेलल लाइन ऑफ ट्रेपेजियम। All details 25 and 10. So this side is 10 meter. This is a 25 meter. Now non-parallel sides are 14 and 13. So this consider as a 13 meter. This side consider as a 14 meter. Now find area of all triangles. So here draw a line, point A, B, C and D. So यहाँ से हम line draw करेंगे, उसके बाद ये altitude draw करेंगे, the perpendicular altitudes at point M, and this parallel line is considered as a E. So trapezium ABCD, when AB is equal to 13 meter, BC is equal to 14 meter, and to these two parallel line 10 meter, AB, BC, CD 10, AD 13. Now DC is parallel to AB, therefore DC is also parallel to AE. हम यहाँ से AE से draw करेंगे, तो इस तरीके से होगा। यहाँ पे so in a quadrilateral A E C D, AE is parallel to CD, therefore AE CD is a parallelogram. Parallelogram. Parallelogram, therefore value of this side, it means C is equal to AD is equal to 13 meter, and AE is equal to CD is equal to 10 meter. Now find BE. So BE is equal to whole line AB minus small line A, therefore whole line 25 and this distance. यहाँ पे 10 meter का distance है, तो सिर्फ यहाँ पे 10 meter का ही draw करेंगे, so answer is 15 meter. So BE is equal to 15 meter. Whole line is 25, this part is 10, so all parts is a 15 plus 10 is equal to 25. And another triangle, for triangle CEB, A is equal to 13. ये parallelogram हम prove करेंगे, क्योंकि ये line पूरी parallel है। यहाँ से line draw करेंगे, 10 centimeter का ही draw करेंगे, इसलिए ये 10 है, ये 10 हो गया, ये 13 है, तो ये 13 हो गया। तो इस तरीके से parallelogram हो जाएगा, और यहाँ पर triangle की all side मिल जाएगी आपको,
and 15. So first of all, find area of triangle ECB is equal to S minus A, S minus B, and S minus C. So first find S. S it means A plus B plus C divided by 2. Therefore 13 plus 14 plus 15 divided by 2. So 42 divided by 2. Therefore 21 meter. Now area of triangle ECB is equal to 21 S minus A, S minus B, S minus C. So 21 multiply by, after subtraction we get 8 plus 6 plus 7. 21, it means 7 3 is 21, 4 2 is 8, 3 2 is 6. So here 4 and 3 and 3 2 time, 2 and 2 2 time, 7 and 7 2 times. So answer is 7, 3, 2 and 4, therefore 2. So we get 84 meter square area of CEB. Now find area of whole figure. It means 1/2 base into altitude. Base आपको पता है 15 है, तो altitude मिल जाएगा, तो वहां से हम altitude find करेंगे. So now triangle ECB is equal to 1/2 base into altitude. Area आपको मिला 84, 1/2 as it is base यानी कि ये, तो आपको ऑलरेडी 15 मीटर मिल चुका है, तो आपको एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड यानी कि सीएम को सब्जेक्ट बनाएंगे. 84 ऑलरेडी यहाँ पे है, सीएम के मल्टीप्लिकेशन में 15 है तो डिवीजन में चला जाएगा, सीएम के डिवीजन में 2 है तो वो मल्टीप्लिकेशन में चला जाएगा. आफ्टर कैंसल आउट 11.2 मीटर वैल्यू ऑफ सीएम मींस एल्टीट्यूड. सो अब हमें फर्स्ट ऑफ ऑल ये एरिया मिल गया, फर्स्ट पार्ट. अब हमें फाइंड करना है एरिया ऑफ पैरेललोग्राम. सो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ए ई सी डी इज इक्वल टू बेस मल्टीप्लाई बाय बेस रिलेटेड एल्टीट्यूड. देयरफॉर base AE and altitude CM. So AE is equal to 10, base AE and base related altitude, it means 11.2. so area is 112 meter, area 11 meter square area of parallelogram. So area of whole figure, area of whole figure, it means area of field, given field is equal to area of parallelogram AECD plus area of triangle CEB. Therefore answer is 112 plus 84 meter square. Therefore 196 meter square area of field. तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन का आंसर मिलेगा. वंस अगेन, फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राइंगल आर गिवन. सो फर्स्ट हमने ट्राइंगल पूरा एक ट्रेपेजियम का शेप था. ट्रेपेजियम में टू लाइन पैरेलल होती है, टू लाइंस नॉन पैरेलल होती है. तो पैरेलल लाइन की वैल्यू 25 और 20 थी, नॉन पैरेलल की 13 और 14 थी. उसके बाद ट्रेपेजियम को कन्वर्ट किया हमने फिगर में, तो ट्रेपेजियम के टू पार्ट्स हुए. यहाँ से हमने लाइन ड्रॉ की, इसलिए फर्स्ट ट्राइंगल क्रिएट हुआ और अनदर ट्राइंगल इज अ पैरेललोग्राम. सो फर्स्ट ट्राइंगल
ट्राइंगल के लिए 1/2 बेस इन टू एल्टीट्यूड ये इक्वेशन, और उस पर फर्स्ट ऑफ ऑल हेरोंस फार्मूला से एरिया फाइंड किया हमने, ट्राइंगल तीनों साइड फाइंड कर ली, पूरी साइड 25 थी, दो पार्ट में डिवाइड हो गई, ये जो हमने यहाँ से लाइन ड्रॉ की वो 10 मीटर की ड्रॉ की, इसलिए ये पार्ट आपका पैरेललोग्राम हो गया और ये ट्राइंगल हो गया। पैरेललोग्राम का जो एरिया है वो बेस और बेस रिलेटेड एल्टीट्यूड, ये इक्वेशन है, तो उसमें से आपको एक बेस यानी कि ए की वैल्यू आपको मिल चुकी है। अब एल्टीट्यूड फाइंड करना है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल एरिया ऑफ ट्राइंगल बाई यूजिंग हेरोंस फार्मूला, सो वी गेट 84। नाउ अकॉर्डिंग टू 1/2 बेस इन टू एल्टीट्यूड, तो आपको यहाँ से एल्टीट्यूड मिल गया सी एम, वो एल्टीट्यूड का यूज़ हमने एरिया ऑफ पैरेललोग्राम में किया सी एम की वैल्यू, तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम मिल गया। अब ट्राइंगल का एरिया और पैरेललोग्राम का एरिया दोनों का एडिशन किया तो आपको मिला एरिया ऑफ फील्ड 196। ऑल क्वेश्चंस आर कॉम्प्लिकेटेड, नाउ वन क्वेश्चंस आर लेफ्ट, सो सॉल्व दिस क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 3, अ मेड ऑफ एरोप्लेन विथ कलर सो अ फिगर, मेड अ पिक्चर ऑफ एन एरोप्लेन विथ अ कलर पेपर इज सो इन फिगर, फाइंड द टोटल एरिया ऑफ पेपर यूज। सो यू कैन सी इन द फिगर, यू कैन सी इन द फिगर टोटल पार्ट्स इज 5, सो एरोप्लेन पार्ट्स इज टोटल 5। सो यहाँ पे हम सम पार्ट्स आपको होमवर्क में सॉल्व करना है और सम पार्ट्स यहाँ पे कंप्लीट करेंगे हम। तो पार्ट 1 के लिए फर्स्ट ऑफ फिगर देखो, फिगर यहाँ पे ड्रॉ कर दें। फर्स्ट पार्ट इज अ मेड ऑफ ट्राइंगल, हियर दिस वैल्यू कैन बी गिवन बाय 5 सेंटीमीटर, दिस 5 सेंटीमीटर, देयरफॉर दिस पार्ट इज ऑल्सो 5 सेंटीमीटर। नाउ एंड दिस इज अ रेक्टेंगल टाइप शेप, एट लास्ट सो हियर 2 सेंटीमीटर, दिस पार्ट इज 1 सेंटीमीटर, दिस इज ऑल्सो 1 सेंटीमीटर, दिस इज ऑल्सो 1 सेंटीमीटर इज अ थर्ड पार्ट। नाउ इन अ सेकेंड पार्ट दिस वैल्यू आर गिवन 6.5 सेंटीमीटर, नेक्स्ट फोर एंड फाइव एंड फर्स्ट, दिस पार्ट आर गिवन 1.5 सेंटीमीटर, 6.5 सेंटीमीटर, इफ दिस 1 सेंटीमीटर, दिस पार्ट इज ऑल्सो 1 सेंटीमीटर, सो हियर 1.5 सेंटीमीटर एंड दिस पार्ट इज 6 सेंटीमीटर, सो 1.5 एंड 6, 1/2 बेस इन टू एल्टीट्यूड, तो 4 एंड 5 इजिली हो जाएगा आपका। उसी तरीके से ये ट्राइंगल आपका है, तो ट्राइंगल की साइड आपको पता है 5 सेंटीमीटर 5 सेंटीमीटर, एंड यहाँ पे ये जो डाउन पार्ट है 1 सेंटीमीटर का, तो इसलिए ये सेम पार्ट होगा 1 सेंटीमीटर का। तो पार्ट 1 आपको होमवर्क में सॉल्व करना है। पार्ट 1 के लिए क्या करोगे आप, तो ये पार्ट के लिए आपको ए बी सी की रिक्वायरमेंट चाहिए, तो ए बी सी रिक्वायरमेंट के लिए ए की वैल्यू आपको पता है 5 सेंटीमीटर, ये 5 सेंटीमीटर है यहाँ पे, तो अनदर पार्ट इज ऑल्सो 5 सेंटीमीटर, सो इट्स कम्प्लीटेड, एंड डाउन पार्ट सी इज इक्वल टू 1 सेंटीमीटर, सो 5 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हेरोंस फॉर्मूले से आप सॉल्व करोगे तो फाइनल आंसर आपका आना चाहिए 3/4, इस तरीके से आपका आंसर आएगा 3/4 अंडर रूट 11, और रूट 11 की आप वैल्यू अप्लाई करोगे तो फाइनल आंसर होगा 2.5 सेंटीमीटर स्क्वायर, एरिया ऑफ फर्स्ट पार्ट। फॉर सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट इज अ रेक्टेंगल, सो एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज इक्वल टू लेंथ इनटू ब्रेथ, तो पार्ट 2 के लिए आपको लेंथ इनटू ब्रेथ, लेंथ की वैल्यू होगी 6.5 और ब्रेथ की वैल्यू होगी 1, देयरफॉर 6.5 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपको आंसर मिल जाएगा सेकंड का।
उसी तरीके से थर्ड पार्ट देखो, थर्ड पार्ट के लिए आपको डिफरेंट, थर्ड पार्ट आपको मैं बाद में बताता हूँ, थर्ड पार्ट के लिए आपको होल्ड करना होगा। पार्ट नंबर 4 एंड पार्ट नंबर 5 देखो, पार्ट नंबर 4 और 5 के लिए आपको एक ट्राइंगल दिख रहा है, तो ट्राइंगल का एरिया यानी कि बेस इंटू एल्टीट्यूड दोनों पार्ट सेम है, तो वन का आप फाइंड करोगे उसके जैसा ही अनदर ट्राइंगल के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पे बेस क्या है 1.5 एंड एल्टीट्यूड 6.5, 1/2 मल्टीप्लाई बाई 6 मल्टीप्लाई बाई 1.5 सेम एरिया होगा। पार्ट 4 एंड 5 के लिए 1/2 बेस इंटू एल्टीट्यूड। अब पार्ट 3 बाकी रहा, वो आप नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, उसके बाद नया यूनिट स्टार्ट करेंगे पार्ट 3 सॉल्व करने के बाद। तो आपको पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 4 एंड पार्ट 5 इतना कंप्लीट करके रखना है। थैंक यू फ्रेंड्स।